I'm here in a special place, which is in the Spiti Valley, which is called the place for the fossils, you know. And I have one with me, which is dated back millions of years. And as you can see, the shell, you know, this fossil has special character as it can, you know, as it has created a special marking here. Just imagine where I'm standing. It used to be sea millions of years back. And when the tectonic plates crashed together, all the life, you know, under the sea was smashed, and they formed this kind of special thing. I mean, just imagine these places were sea at one time. So long ago, when there was no human being in the earth at all. But there was life, sea life, you know. So this kind of place, reminds us the history of Earth and the history of Himalayas, which is always special to know. And a lot of people come from all around the world to find fossils. So my friend will give you an understanding about fossils, how they farm, how they get it and how they found it from the riverside, and a little detail of those. So just hear from him, you know. Yeah. So फॉसिल्स के बारे में एक्चुअल में ऐसा है कि जैसे आज से यानी कि मिलियन ईयर्स एगो जैसे पूरे हिमालय जो है अंडर द सी था, जो जिसको हम टेथिस सी बोलते हैं। तो जैसे हमारे जो दो टेक्टोनिक प्लेट्स है उनके कोलिजन जैसे हुआ थे, तो जैसे हिमालय फॉर्म हुए थे, तो फॉर्म हुए तो सी जो है डिसिपेयर हो गए थे। जो सी के अंदर, जो समुद्र के अंदर जो एनिमल्स है, सी एनिमल्स है, वो यानी कि लंबे समय के लिए मिट्टी के अंदर दबते दबते एक एयर प्रेशर के हिसाब से जैसे ये सारे दबते दबते वो एक रॉक में उसकी शेल्स हो गई है। तो यानी कि वो सी का है। जैसे इसको हम, जैसे उनको साइंटिस्ट ने अलग अलग नाम दिया हुआ है। जैसे इसको जैसे हम एमोनाइट्स बोलते हैं। तो ये यानी कि आज की डेट पे 150 मिलियन ईयर्स ओल्ड वो है। तो ऐसा जैसा और दूसरा हमारे पास यानी कि लांगजा में यानी कि 4-5 अलग अलग प्रकार की फॉसिल्स है, जो यानी कि 150 मिलियंस 200 मिलियंस ऐसे पुराने हैं। जैसे ड्राइकोपोस्ट हो गया, विलियमनीट हो गया। जैसे एक चीज़ ये भी है, जैसे इसको विलियमनीट बोलते हैं। विलियमनीट, हाँ जी। तो ये ऐसे एक्चुअल में सांप टाइप के जानवर होते थे, छोटे छोटे। तो उसके पूंछ होते थे ऐसे। तो ऐसा कि पानी के अंदर जब दुश्मन आते हैं तो ये इंक छोड़ते हैं, बोलते हैं जैसे इंक टाइप की ना, धुंधला पानी को धुंधला कर देता है और दुश्मन इसे देख नहीं पाते। तो ऐसे ये भी अगर देखेंगे तो ये भी एक फॉसिल है एक्चुअली में, है ना। फॉसिल ही बस तो इसी तरह से बहुत सारे फॉसिल्स है। जैसे ये ब्रोकोपोस्ट है। ब्रोकोपोस्ट, हाँ जी। जैसे इसमें अब आप अगर देखेंगे तो ये जैसे ये है ना, तो सारे ये एक जगह इकट्ठे हो गए बिल्कुल दबके, यानी कि एकदम से शेल्स हो गई है। जी। तो ये बस नॉर्मली लोग इसको देखने आते हैं। तो बहुत सारे लोग ऐसा है कि इसको खरीद के ले जाते हैं, बहुत सारे लोग बेच भी देते हैं। तो हम, मेरा मानना ये है कि कहना ये है कि अगर आप इसे ना खरीदें, ना बेचें और लोगों को इसके बारे में समझा के जाए, तो यहाँ पर इसे को यहीं छोड़ के जाए तो अच्छा रहेगा। बिल्कुल। आप ये बताएंगे आपको कौन से चीज़ में इंटरेस्ट है? आप गाइडिंग जो कराते हो, कौन से सेक्टर में आप गाइडिंग कराते हो? अच्छा, एक्चुअली में ऐसा है कि गाइडिंग में मुझे सबसे ज़्यादा तो ऐसे ट्रैकिंग पसंद आता है। तो मोस्टली मैं ट्रैकिंग करता हूँ। तो ट्रैकिंग में जैसे ये हो गया आपका परंगला पास हो गया, जो स्पीति से लद्दाख की ओर निकलता है। पिन बाबा हो गया, ये थोड़ा लंबा ट्रैक है, अच्छे ट्रैकिंग से। और उसके बाद ज़्यादातर हम होम स्टे ट्रैक करते हैं, जो कि हम लांगदो से स्टार्ट करते हैं और ये 4-5 दिन का ट्रैक होता है और डंखर जाके ख़त्म होता है। अच्छा, तो ये ट्रेन जी, इस ट्रैक में ऐसा होता है कि आप जगह जगह हर एक दिन अलग अलग परिवार के साथ होम स्टेज में रहते हैं। तो अलग अलग होम स्टेज में रहेंगे, अलग अलग होम स्टे का एक्सपीरियंस होंगे ऑन द वे। यानी कि आप बहुत सारी चीज़ें भी देख सकते हैं, जैसे मोनेस्ट्री हो गया और जैसे आपका मेडिसिनल प्लांट्स हो गया। क्योंकि हमारे यहाँ पर चलते चलते यहाँ से आप जाएंगे तो यहाँ से डंकर तक कम से कम तकरीबन आप यानी कि 100-150 ऐसे मेडिसिनल प्लांट्स देख सकते हैं, जो नेचुरली उगा होता है। और जो हमारे लोकल जो फिजिशियंस है वो उनकी दवाइयाँ भी बनाते हैं। तो दवाई वगैरह बनाते हैं, उन चीज़ों को देख सकते हैं। फिर बर्ड्स हो गया, वाइल्ड लाइफ हो गया, ये सारी चीज़ें देख सकते हैं नॉर्मली। ज़्यादातर लोग आज की डेट पे क्या करते हैं कि
जीप सफारी करते हैं, गाड़ी में आते हैं, बाइक में आते हैं, तो इन चीज़ों पे कि कई चीज़ें आप देख नहीं पाते हैं कि आप सिर्फ क्या करते हैं, आप काज़ा को बेस बनाते हैं और उसके बाद जैसे दिन को साइड सीन की गाड़ी में, फिर शाम को काज़ा आ जाते हैं, तो इस वजह से आप कई चीज़ों को देख नहीं पाते हैं। तो जैसे आप ट्रैकिंग करते हैं, होम स्टेज करते हैं या कोई लंबा ट्रैक करना चाहते हैं, तो उसमें आपको अलग तरह के एक्सपीरियंस मिलता है। जैसे पिन पारंगला में जैसे सॉरी पारंगला जो ट्रैकिंग है, उसमें वो रियल ट्रैक है एक्चुअल में, उसमें बिल्कुल आपको पहले से तैयारी करना पड़ेगा, तो आप काफ़ी चीज़ें देख सकते हैं। अगर आप कुछ भी ना देखें तो आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा एक्सपीरियंस रहेगा कि आपने वाकई में एक ट्रैक किया अपने लाइफ में, बिल्कुल है ना जी? बिल्कुल ये बिल्कुल। सारी चीज़ें हैं। और बाकी मुझे वाइल्ड लाइफ पे थोड़ा बहुत इंटरेस्ट है और बर्ड्स पे भी थोड़ा बहुत इंटरेस्ट है। तो अगर स्पीति में जैसे हमारे पास लगभग 100-150 अलग अलग प्रकार की प्रजाति की पक्षियाँ भी है जो कि आप इधर उधर घूमेंगे। नॉर्मली जैसे स्पेरोज हो गया, रेस्टार्ट हो गया, ये फाइव फ्रंटेड सेरिन हो गया, ये कई चीज़ें चप्स हो गए, ये तो आप नॉर्मली यहाँ पर देख सकते हैं। तो कई पक्षियाँ ऐसे कि जब आप जाएंगे तो देखेंगे, तो इन चीज़ों पे तो हम आप ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं। वो एनिमल मतलब बर्ड वाचिंग हाँ जी, कराते हो और एनिमल भी स्पॉट करा देते हो अगर लकीली किसी मिल गया, जैसे आप बोल रहे थे कि यहाँ पे एक हिमालयन फॉक्स तो है ही है, हाँ जी, हाँ और जी। एक आप स्पीशीज के बारे में बोल रहे थे जो काफ़ी अनएक्सप्लोर्ड है। वो एक्चुअल में हिमालयन रेड फॉक्स और दूसरा ऐसे जैसे हम बोलते हैं वो वुल्फ बोल रहे हैं हम, जैसे ना वुल्फ, हिमालयन वुल्फ, तो हिमालयन दो वुल्फ प्रकार जी। के वुल्फ होता है, जैसे हिमालयन वुल्फ और एक तिब्बतन वुल्फ होता है। जो टिबेटियन वुल्फ वुल्फ। हमारे इस एरिया में है, अच्छा। यानी कि लंगदा इकिम कॉमिक डेम इस एरिया में जैसे हार्डली यानी कि 2 या 3 ही है आज की डेट पे, खत्म हो चुके हैं ऑलमोस्ट। अच्छा। तो सारी दुनिया में यही पाया जाता है वो प्रजाति, और यानी कि सबसे पुराना प्रजाति है। तो लोग ऐसा मानता है कि वो 8 लाख पुराना अच्छा। स्पीशीज है। अच्छा। तो ये सारी चीज़ें हैं। ज़्यादातर लोग यानी कि आप आज की डेट पे स्नो लेपर्ड के लिए आते हैं, तो स्नो लेपर्ड देखना बहुत इजी है। स्नो लेपर्ड जैसे आप विंटर में आएंगे, काजा टू ऑन द वे काजा टू लांगजा में आप नॉर्मली देख सकते हैं। आप डेफिनेटली श्योर देखेंगे अगर एक हफ्ता यानी कि हफ्ता भर के आप किसी भी जगह पे रहेंगे, चाहे लांगजा में रहो, इकी में रहो, क्या किब्बर में रहो, तो आप नॉर्मली देख सकते हैं स्नो लेपर्ड। तो थोड़ा वो फेमस हो गया है, नहीं जी तो जी। कई चीज़ें हैं स्पीति में देखने के लिए, जी। जैसे वो हिमालयन वुली हेयर है ना जी। तो अगर आप चंद्रताल जाएंगे तो मार्मोट्स भी है स्पीति में। मरमट्स। हाँ जी, हाँ जी। मरमट्स कहाँ चंद्रताल कहाँ में मिलता है यहाँ पे? मार्मोट स्पीति में खाली पहले किब्बर साइड मिलते थे, अभी खत्म हो चुके अच्छा। हैं वो सारी चीज़ें। अभी सिर्फ आप चंद्रताल में देख सकते हैं फ्री चंद्रताल में। में। हाँ जी, हाँ जी। अच्छा। हमने तो खुद देखे हैं चंद्रताल में। और अच्छा। मार्मोट की जैसे मार्मोट एक ऐसा एक्चुअल में सबसे ज़्यादा सोने वाला जिसको हम बोलते लेजी हैं। हाँ लेजी जी, है। वो भालू के जानवर थोड़ा है, थोड़ा बड़ा है ना? बड़ा है और बिल्कुल मोटा होता है, चर्बी बहुत ज़्यादा होता है। और वो ऐसा है कि उसके जो बिल होता है उसमें कई तरह की इंटरेस्ट और एग्जिस्ट होता है कि वो चारों तरफ से जा सकते हैं, आ सकता है। बीच में उनका जैसे एक बड़ा हॉल होता है, जैसे हमारा ये डाइनिंग हॉल हो गया। तो सारे फैमिली सर्दी में क्या करते हैं कि लंबे समय के लिए 4-5 महीने के लिए उसी हॉल में सो जाते हैं। अच्छा। तो काफ़ी समय तक उनको खाने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। हाँ हाँ। तो जब वो गर्मी, हाइबरनेशन हाँ में जी, रहते हैं वो। बिल्कुल बिल्कुल, जब गर्मी में जब निकलते हैं तो आपने पूरे हॉल जो है बिल्कुल साफ सफाई करके फिर जाते हैं। तो अच्छा ऐसे अच्छा। जानवर है वो। कैसे जगह रहते हैं? केव्स टाइप की जगह में, जंगल? केस नहीं, वो जमीन पर ही, जैसे सॉफ्ट जमीन पर ही खोद के ना, हाँ हाँ छोटे छोटे जैसे बिल्स जैसे होते हैं हाँ ना, हाँ चोंग हाँ के जैसे बनाते हैं, वो थोड़ा साइज में बड़ा खोद के। हाँ तो चारों तरफ से इंट्रांस रखते हैं, क्योंकि जैसे हमारे वो ईगल्स वगैरह हाँ उसके दुश्मन काफ़ी है ना, हाँ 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 फॉक्स वगैरह कई चीज़ें ऐसे कि जो उसको खा जाता है, तो वो देख के उस हिसाब से बैठते हैं। हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा। ये हाँ, तो अंजन जी, जस्ट वांटेड टू नो दैट आपके जो गेस्ट हाउस है, होम ये स्टे। होम स्टे जो है, गेस्ट हाउस तो नहीं बोल सकते, होम स्टे है, तो ये होम स्टे आपका आइडिया कैसे आया? आप थोड़ा इसके बारे में बताइए फिर डिटेल में। होम स्टे में एक्चुअल में ऐसा है कि पहले मैं जैसे 2002-3 में गाइडिंग का काम करता था, टूरिस्ट गाइड का। तो उस टाइम होम स्टेज नहीं होते थे। उसके बाद 2004 में स्पीति में एक एनजीओ आया था, जिसने यानी कि पूरे स्पीति यूथ एसोसिएशन और कुछ लोगों को यानी कि लद्दाख के लिए जैसे एक टूर प्रपोजल बना के ले गए थे। तो वहाँ पर ये सारे काम चले हुए थे लद्दाख में, नहीं होम स्टे। हमने लद्दाख में एक रुम्बक करके एक जगह है, वहाँ गए थे, वहाँ पर ये होम स्टेज वगैरह चले हुए थे। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा अच्छा बेसिकली। अच्छा। तब जाके मैं यहाँ पर वापस आया, तो फिर हमने बोला कि हम वैसे ऑलरेडी मैं गाइड का काम करता हूँ और हम गांव-गांव रुकते हैं, तो होम स्टे वाला सिस्टम नहीं है। तो क्यों ना, हमने बोला कि उन एनजीओ को कि हम होम स्टे स्टार्ट करें यहाँ से। बिल्कुल तो बिल्कुल। उन्होंने बोला ठीक है, अगर आप साथ देते हैं, आगे हमारे साथ काम करेंगे तो हम काम करेंगे इसके लिए। तो फिर तब जाके हमने बोला ठीक है, मैं आप लोगों के साथ काम करने के लिए तैयार हूँ, हम होम स्टे खोलेंगे। हमने 4-5 गाँव में होम स्टे स्टार्ट किया था 2005 से, नहीं अच्छा। तब जाके, तब ये से कौन से ईयर में आप बताए? 2000? 2005 में स्टार्ट किया था 2005 हमने। में। हाँ जी, हाँ जी। जी जी। उससे पहले यानी कि होम स्टे के बारे में स्पीति में इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं था लोगों में, नहीं। लोग गेस्ट हाउस टाइप खोल के रखते थे, तो गेस्ट हाउस बोलते थे, होम स्टे बोलते ही नहीं थे लोग। तब जाके 2005 से ये होम स्टे चल रहे हैं यहाँ पर, नहीं। अच्छा अच्छा।
तो उसके बाद फिर हमने जैसे धीरे धीरे जैसे मैंने अपना घर बनाया, तो फिर मैंने अपना एक हॉल आता। उस टाइम तो हम किसी और के घर में बैठते थे, तो 4-5 रोटेशन सिस्टम होते थे, तो अच्छा काफ़ी अच्छा चलता था उस टाइम। अभी तो थोड़ा रोटेशन सिस्टम ख़त्म हो गया, होम स्टे भी थोड़ा वो हो गया, मॉडर्न हो गया, थोड़ा सा हो गया। तो ठीक है, फिर भी गेस्ट के लिए अच्छा है कि ज़्यादा फैसिलिटीज दे रहे हैं, मिल रहे हैं। हाँ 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 हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। पहले आप लोग शायद ड्राई कंपोस्ट टॉयलेट यूज़ हाँ करते जी, थे, जी, जो जी। स्टार्ट किए थे। हाँ जी, हाँ जी, जी। फिर धीरे धीरे आप वेस्टर्नाइज्ड हाँ जी, हाँ जी, जी। टॉयलेट हाँ जी, हाँ और जी। मॉडर्न फैसिलिटी जी। के तरफ गए। आज भी हमारे पास जैसे ये ड्राई, ये जो सामने वाला टॉयलेट है, ये हमारा ड्राई कंपोस्ट टॉयलेट है। हाँ क्योंकि अभी कुछ दिन के अंदर ये पानी जमना शुरू हो जाएंगे, हाँ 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 पाइपें जमना शुरू हो जाएंगे, तो आपका वेस्टर्न टॉयलेट काम नहीं करेगा, हाँ हाँ। तो आपको यही टॉयलेट यूज़ करना पड़ेगा। तो ये दुनिया का सबसे बेस्ट टॉयलेट है। ओके, आपको थोड़ा दिखाएंगे टॉयलेट भी, देख सकते हैं। ये एक्चुअल में एक ड्राई कंपोस्ट पिट होता है, हाँ हाँ जिसमें हम जैसे हम यूज़ करते हैं, तो उसके अंदर यानी कि ये जो खाद रखा होता है, तो हम उस खाद को अंदर डालते हैं। तो 6 महीने के लिए हम यूज़ करते हैं, और 6 महीने के बाद हम क्या करते हैं, इसको बाहर निकाल के खेत में एज ए खाद आप यूज़ कर देते हो। यूज़ करते हैं। जी जी, तो इसमें यानी कि आपको पानी की आवश्यकता नहीं है। आवश्यकता नहीं है। हाँ जी जी, ये भी इको फ्रेंडली, इको फ्रेंडली। हाँ बिल्कुल, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है ऐसे फ्रजाइल टेरेन के लिए, इको सेंसिटिव टेरेन के लिए ना। जी अंजान जी, आपको मतलब हमारे तरफ से, ऑप्टिमाइज ट्रैवल की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच फॉर होस्टिंग अस। और हम लोगों को एक्सपीरियंस मतलब आउट ऑफ द वर्ल्ड लगा, अमेजिंग अमेजिंग। इतना अच्छा एक्सपीरियंस कहीं मिला नहीं। फिर आइए कभी दोबारा स्पीति बिल्कुल बता रहे। बिल्कुल सर, बिल्कुल। धन्यवाद जी, Okay. बाय। As I have told you earlier, that Langza is one of the gem of villages in Spiti Valley. The experience of Langza with my family is something out of the textbooks. Anjan Ji's conversation that morning gave us a huge amount of information that we were desperately looking for out of the Spiti Valley. Anjan Ji's experience regarding the local flora and fauna was absolutely out of the textbook. He also gave us some information regarding the local wildlife, which include the Tibetan wolf. There are hardly very few numbers are left in the world. And do like, share and subscribe. And also I would like to suggest you that once you come to Spiti Valley, don't forget the wild animals and the amazing experience that we gathered from the locals, specifically the local villages. Hello, good morning everybody. I've just left Langza and heading towards Kaza, and I thought let's stop here because the view is mesmerizing and I can see the Kaza town from here, and there is a beautiful drawing that I can see in the hills of a national flag. If I can pan the camera, I don't know if you can see that, but it looks amazing from far away. And the river below looks amazing. It looks like a painting on a canvas, on a large canvas. And I think the words are again not enough to describe this kind of scenario, this kind of nature, this kind of moment, this kind of picture. It's mesmerizing in our eyes. You say take me on a treasure hunt. I long for something new.
when they sing and dance. Oh, I wish it was me every night. When I close my eyes. So before entering Kibba village, I'm crossing this Sicham bridge, which is an amazing place itself, and tourists mostly stop here for some pictures. On the backdrop we can see a Sicham bridge. This is an amazing place, I must say. Down below the river, it's looking so tiny. I can show you. Mama, river, mama. River. Down below. Down below. Ooh. Mama. Wow. It's amazing, ma. What the black? Yes, mama. Yellow. Yes. Red. Yes. Red. Yes. Green. Yes. Yellow. Beautiful, no, mama? Sicham bridge. Okay. Yeah. ऊपर की आते हैं और ऊपर की जाते This is the suspension, mama. Suspension bridge, na? Ria, are you happy coming to Chandetal Lake? You like it? Why you cannot go deep down, mama? Because it's dangerous. It's written on the board. It's too deep, mama. You don't know how to swim, no? So it's too deep. You can touch. So you can touch your feet. You can touch your hand.